लघुचाप जनित वर्षा जोगुं बालेश्वर सहरांचल वर्षा पानी रे कृत्रिम बन्या सृष्टि होइथिला। गुरुवार राति एवं शुक्रवार सकाळे होइथिबा वर्षारे सहरर मानचित्र एक प्रकार बदली जाइथिला। लोकंक घरे पानी पसिबा जोगुं नाही नथिबा समस्या सृष्टि होइथिबा देखिबाकु मिलिथिला। रास्ता निर्माण बेले ठिकादार माने ड्रेन व्यवस्था प्रति गुरुत्व न देबा कारणरू एही भली परिस्थिति सृष्टि होइछि बोली सहरवासीक पक्षरु अभियोग होइछि। सहरर कांग्रेस गली, चुनभाटी, दर्जीपोखरी, ऑर्डर बजार, बालीबिल अंचल में वर्षा पानी रास्ता उपरे लहड़ी मारुथिबार देखिबाकु मिलिथिला। सहर में बेआईन कोठाबाड़ी निर्माण सांगकु रास्ता पार्श्व सरकारी जमी अवरोध पड़ी चलतिला बेले एही भली व्यवस्था अधिक दिन चालू रहिले अमृत सहर बालेश्वर पई स्वप्न होई रहिजियो बोली सहरवासी मतपोषण करिसेंती। एइठी मु 1988 मसीह रहिलेनी। वर्तमान हेछि कोन ना भटर मिल जो सब पानी एवं कुआ बाजार परिया मार्केट पानी एवं पशु कारखाना पानी ए दर्जी पुखरू गड़ापल देकी पास करुछि। दुखर कथा एठी जतले कोटी कोटी टका खर्च करी सरकार ड्रेन कले मात्र 12 स्क्वायर फीट 3 फुट उसार 2 फुट गभीर ड्रेन करिसंती, किंतु 12 स्क्वायर फीट पानी शाखा नालू आसूची किमिति पास करिवो एवं ड्रेन उपरे बहु लोक आवर्जना रखुंट पानी आज्ञा 2 घंटाए वर्षा हेले पानी ओवरफ्लो हुए। आउ गोटे सार आप कहतु दर्जी पुखीर टोपोग्राफिकाली एटा होची नीच एवं गलापटा उच्च, तेणु नीचरू तलू पानी बिल्कुल जाऊ नहीं। एग्जीक्यूटिव ऑफिसर को एग्जीक्यूटिव इंजीनियर को बारंबार कहवा पड़े भी ये ड्रेन कर टोपोग्राफिकाल तलू ऊपर को पानी केमती जीव यही पानी देखुं पानी रे जीवा आसवा करुचे पानी भितर पशिकी सुओ चलची एमती जीवा आसवा करुचे असुविधार रोचे आ किसी रास्ता घाट पूरा बुड़ी होची। हाँ घरे जे तल अंचल जहाँ घर तल लेवल अच्छी से गुड़ा बुड़ी होची। वर्षा जोर हेबार ये सृष्टि होना कि तो ना आम देखु। बालेश्वर म्युनिसिपालिटी 1 नंबर म्युनिसिपालिटी मान्यता पाई खाली कागज कलम रे कहते ना कौन महानाल सफा होती महानाल पैसा खर्च हो महानाल सफा हो 2 दिन बालेश्वर टाउन रे लगाण वर्ष जो भाया अवस्था होती शोचनीय अवस्था होती रास्ताघाट अवस्था नाल नर्दमार अवस्था जहाँ होती आपण मैंने भल भाव हृदयंगम करें। मुझे बर्तमान 8 नंबर आसिली खाली 8 नंबर नुहे 8 नंबर ये बालीबिल आपणकर टियागुरी सेपटे रानीपाटना चारि समस्ते सबुआड़े बालेश्वर टाउन सबुआड़े पानी अवस्था एमती घर लोकर पानी पशिगलान। ये तो टिके लगाण वर्षा है वर्षा तो सेमती है नहीं बर्तमान ये टिके 2 दिन जो लगाण वर्षा है बर्तमान आउ 2 दिन जो लगाण वर्षा है कौन बालेश्वर टाउन में कौन परिस्थिति से भल भाव हृदय कर।